वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आई जस्ट होप दैट यू ऑल आर फाइन एट योर होम्स एंड डूइंग ग्रेट एट एज ऑलवेज. सो हाउ इज योर डे गोइंग? आर यू ऑल एक्साइटेड फॉर द न्यू लेसन? Because today we are going to start a new chapter, and the story seems quite interesting. First of all, let's all write date and day. Today is 28th of April 2021, and the day is Wednesday. Very good, Hajra. Let's write the date and day first, and then let's see what we have to do today. So just like we all know that before starting our lesson, what do we do today? What do we do every day? Yes, we do the little recitation in which we recite Durood Sharif, Surah Ikhlas and Surah Fatiha. So as always, before starting our lesson, let's all recite 3 times Surah Ikhlas in 1 time Surah Fatiha. You have 2 minutes for it. Do the recitation and then I will tell you that what we are going to do today. Okay? Your time starts now. Have you all recited? Chalein, that's great. Today we are going to start a new chapter. What did we do in our last lesson? Yes, we have done an exercise and we started about the concept of nouns. Is there any confusion in noun? Any student? Yes, Ryan, can you please tell the whole class what is a noun? Very good. A noun is the name of a person, place, thing or animal. Noun hota hai kisi bhi place, kisi bhi insaan ka, kisi bhi jagah ka, kisi bhi cheez ka ya kisi bhi janwar ka naam. Theek hai? और मुझे एग्जांपल्स कौन देंगे? यस राबिया, गिव मी द एग्जांपल ऑफ एनी पर्सन. पुलिसमैन, वेरी गुड. एवरीवन क्लैप फॉर राबिया. दिस इज अ वेरी गुड एग्जांपल. पुलिसमैन, पुलिसमैन इज अ पर्सन, सो पुलिसमैन इज अ नाउन. एक्सलेंट. Okay, now it's done. Usman. So Usman, tell me the name of any place. Saudi Arabia. Well done, Usman. Clap for him.
Okay, Rania, you are going to tell me the name of a thing. Card. Very good. Card is a thing that is a noun. Well done, Rania. Clap for her. And yes, Ijaz, you are going to tell me the name of any animal. Rabbit. Very good. Clap for Ijaz. So, I hope that you all are clear with the concept of nouns. Today, we are starting a new chapter, unit number 2, The Trap. But before reading this chapter, we all are going to do the dictation words and their meanings. What you have to do, you have to learn the spellings of the words that I am going to write on the board. These are your words for dictation. You also have to learn their meanings. So take out your notebooks and start writing with me. Draw a neat margin line at the side of the page and in between the page, in the center of the page. Write unit number 2 at the top. Its topic, the trap. What does it mean? What is the meaning of a trap? Trap is more like an enclosure that is designed to catch or hold animals. ये एक तरह का जाल होता है जो हम बिछाया जाता है mostly animals को catch करने में, उनको कैद करने में, उनको पकड़ने के लिए. ठीक है, तो ट्रैप हमारे पास इसी सेंस में इस्तेमाल होता है. ट्रैप इज़ लाइक एन इंक्लोजर, यानी कि एक जाल जो हम जानवरों को पकड़ने के लिए इस्तेमाल करते हैं. मोस्टली हम लोग ट्रैप इसी सेंस में इस्तेमाल करते हैं. एंड इट इज़ दिस मीनिंग इज़ रेलिवेंट टू आर यूनिट. यही हमारे जो चैप्टर से जो आंसर इसी का रेलिवेंट मीनिंग यही बनता है. ठीक है, इन इंग्लिश वी हैव मोर देन वन मीनिंग ऑफ अ सिंगल वर्ड. इंग्लिश में हमारे पास जो आंसर है एक वर्ड के एक से ज़्यादा मीनिंग्स होते हैं. तो चैप्टर के अकॉर्डिंगली यहाँ पे ट्रैप का मतलब यही है कि जो जाल हम जानवर वगैरह को पकड़ने के लिए बिछाते हैं उसको ट्रैप कहते हैं. ओके, झूठ ना बोलता हो और अच्छा हो उसको ऑनेस्ट कहते हैं. ठीक है,
The next word is immediately. ठीक है, तो इमीजिएटली का मतलब होता है जल्दी से, फौरन से. इमीजिएटली में आपने हमेशा याद रखना है कि यहाँ पे लिखते हम हमेशा डी है लेकिन आवाज जी की आती है. इमीजिएटली एम आई एम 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 ई एम ई डी आई टी जी इसके बाद क्या कर रही है जी की. ठीक है, एम ई जी ए टी ई एट एल वाई वी immediately. अगर आप लोग इसके सिलेबस बनाकर इसको याद करने की कोशिश करेंगे, इसके फोनिक्स करेंगे, तो आप सबके लिए स्पेलिंग्स की लर्निंग आसान हो जाएगी. ठीक है, immediately. Immediately का मतलब होता है at once, फौरन से जो काम किया जाए. At once. जो काम हम जल्दी से फौरन से करते हैं दैट इज नोन एज इमीजिएट वर्क या इमीजिएटली. नेक्स्ट इज जैकल. द नेक्स्ट वर्ड इज जैकल. A wild animal that looks like a dog. Jackal एक animal का नाम है जो dog की तरह का होता है और that is a wild animal. ठीक है, a wild animal like a dog. तो यहाँ पे मैटर इसी सेंस में इस्तेमाल हो रहा है, मैटर. मैटर लेट मी रिवाइज द वर्ड. ऑनेस्ट, ऑनेस्ट का मतलब होता है गुड. ऐसा इंसान जो झूठ ना बोलता हो और अच्छा हो उसको ऑनेस्ट कहते हैं. ठीक है, इमीजिएटली एम मी जी एटली. इमीजिएटली का मतलब होता है फौरन से, एट वंस. जैकल इज एन एनिमल दैट लुक्स लाइक अ डॉग. Matter is the problem. Next word is replied. Replied. Replied ka kya matlab hota hai? एग्जाम्पल्स आती है ना,
हम मैसेज करते हैं किसी को, वो हमें आगे से रिप्लाई करते हैं, तो रिप्लाई का मतलब होता है आंसर करना. रिप्लाइड इज द सेकेंड फॉर्म, और उसकी सेकेंड फॉर्म हमने मीनिंग में लिखी है आंसर्ड. रिप्लाइड विच मीन्स आंसर्ड. द नेक्स्ट वर्ड इज रबिश. रबिश जब हम कहते हैं थ्रो द रबिश इन द डस्टबिन, व्हाट डज इट मीन? रबिश R U B rub B I S H bish rubbish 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 का मतलब होता है useless या फिर unwanted things. useless और unwanted things जो चीजें किसी काम की ना हो उनको rubbish कहते हैं. ठीक है, ऐसी चीज़ें जो किसी काम की ना हो या जिनकी ज़रूरत ना हो उसको रबिश कहते हैं. लेट मी रिवाइज. ऑनेस्ट, ऑनेस्ट का मतलब होता है गुड, यानी कि अच्छा या ऐसा इंसान जो झूठ ना बोलता हो उसको ऑनेस्ट कहते हैं. इमीडिएटली जिसका मतलब होता है फ़ौरन से करना, एट वंस. जैकल, जैकल इज़ अ वाइल्ड एनिमल दैट लुक्स लाइक अ डॉग. जैकल एक वाइल्ड एनिमल है जो कि डॉग की तरह नज़र आता है. ठीक है, मैटर, मैटर का मतलब होता है मसला, कोई प्रॉब्लम. रिप्लाई, रिप्लाई का मतलब होता है आंसर करना, किसी का जवाब देना. रबिश, रबिश का मतलब होता है यूजलेस या फिर अनवांटेड थिंग्स, ऐसी चीज़ें जिसकी कोई ज़रूरत ना हो, जो बेकार हो, उनको रबिश कहते हैं. क्लियर? सो आप लोगों ने ये डिक्टेशन वर्ड्स याद करने हैं और साथ में इनकी मीनिंग्स याद करने हैं. देयर आर ओनली सिक्स, सो इट शुड बी क्लियर टू यू ऑल कि आप सब ने इसको याद करना है. एंड डू योर वर्क वेरी नीटली. यू हैव टू डू दिस वर्क इन नोटबुक एंड यू हैव टू सबमिट योर वर्क बैक इन द गूगल क्लासरूम. ओके, सो टिल द नेक्स्ट क्लास, टेक गुड केयर ऑफ योरसेल्फ, स्टे होम, स्टे सेफ. अल्लाह हाफिज़.